ये हैं 3 यूनिक गैजेट। तो चलो देखते हैं ये तीनों हमारी डेली लाइफ को कितना आसान करेंगे। नंबर 1 है ये आयरन मैन कवर, जो ऐसे खुलता और बंद होता है और इसे ऐसे कार के स्टार्ट बटन पे चिपकाना होता है। फिर मैंने इसे बार बार ओपन और क्लोज करके देखा। ये आयरन मैन कवर काम तो अच्छे से कर रहा है, लेकिन मुझे थोड़ा महंगा लगा। और नेक्स्ट है ये मेटेलिक फोन स्टैंड, जिसके पीछे तो यहाँ पूरी रबर की ग्रिप दी है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी मजबूत है। और ये यहाँ से ऐसे खुलता है। फिर इस पे मैंने अपना फोन रखकर यूज करके देखा। ये मोबाइल स्टैंड तो मुझे काफी मजेदार लगा। और लास्ट है ये NFC टैग्स, जिससे किसी भी डाटा का शॉर्टकट बना सकते हैं। जैसे मैंने इस NFC टैग के साथ अपना YouTube चैनल लिंक कर दिया है। ओ भाई, इस पे फोन रखते ही देखो मेरा YouTube चैनल ओपन हो गया। यार ये छोटे से NFC टैग्स तो एक्चुअल में यूजफुल है। तो ऐसे ही गैजेट्स के वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू टेक